इनके बच्चों ने खास खास के अपने फेफड़े बाहर निकाल के रख दिए हैं, दिन रात खांसी करते रहते हैं। जैसे ही मौसम बदलेगा खांसी होगी, जैसे ही आइसक्रीम खाएंगे खांसी होगी, थोड़ी सी धूल मिट्टी में जाएंगे खांसी होने लग जाएगी, थोड़ी सी भागा दौड़ी करेंगे खांसी होने लग जाएगी। और डॉक्टर ने बोल भी दिया है कि आपके बच्चे को अस्थमा है, इनहेलर लेना पड़ेगा। ये बच्चा सिर्फ इनहेलर से ठीक होगा, लेकिन इनके समझ में नहीं आएगा। इनको बस एक ही रट लगी हुई है कि नहीं, बच्चे को अस्थमा कैसे हो गया। ये आजकल के बच्चे बिल्कुल गए गुजरे हैं, इनको जो देखो तब बीमारियां होती रहती हैं। अरे पहले के जमाने में इतना पॉल्यूशन भी तो नहीं था, इतने वायरल इन्फेक्शन नहीं थे, 500 तक AQI नहीं था। अब अगर एक सांस के अंदर 10 सिगरेट जितना स्मोक जाएगा तो बच्चों को अस्थमा और एलर्जी नहीं होगी तो क्या होगा।